ये लगता बहादुरी की कर रहा है इतना कितना दम मार रहा है वो तो बात लगा रहा है बस बात पावा घर में चला गया क्या कौन सा बात करेगा उसका कंट्रोल तो है मोटरसाइकिल किसका तेरा था यो अच्छा जरा देख हमारे पीछे पता है मेरा ठीक है बंदे भाई 200 रुपया है 200 रुपया अच्छा जी ठीक है भाई हेलो हेलो पट्टे बा ये जो गड्ढा पंचर हो गया पंचर लगा हटा दो पंचर हुआ तो खड़ी करवा आई बांगा हां हां ठीक है